हमें करण से भी ज्यादा बेरहम कातिल चाहिए। जीजाजी, दिलावर सरहद पार का आतंकवादी है। उसके राशन कार्ड में इतने कत्ल, इतने डाके, इतने केस दर्ज हैं कि उसे आदमी नहीं, किलिंग मशीन कहते हैं। दिलावर, मौत और दिलावर बताकर नहीं आते। काम काजल की मौत, कीमत जो तुम चाहो। जीजाजी करण वो भी मरेगा।